बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 30 अप्रैल जुम्मा के दिन के लिए मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क के अक्सर इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहा। ताहम बलूचिस्तान के चंद इलाकों में बारिश भी रिकॉर्ड की गई। कल जनूबी पंजाब, सिंध और जनूबी बलूचिस्तान में मौसम शदीद गर्म रहा। सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत मुल्तान, कोटद्दू, डेरा गाजी खान और डेरा इस्माइल खान में 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आज जुमा के रोज़ मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में दिन के दौरान मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम दोपहर के बाद मुल्क के चंद इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। अब बढ़ते हैं तमाम सूबों की तफसीली अपडेट की तरफ। इस्लामाबाद में दिन के दौरान मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम शाम या रात को तेज़ हवाओं के साथ चंद मुकामात पर गरज चमक के साथ हल्की बारिश हो सकती है। कश्मीर में भी चंद मुकामात पर तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी तौर पर अबरालूद रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर इलाकों में दिन के दौरान मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम पेशावर, कोहाट, बन्नू, वज़ीरिस्तान और कुर्रम में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बाद अज़ दोपहर चंद मुकामात पर हल्की बारिश मुमकिन है। पंजाब के भी बेशतर इलाकों में दिन के दौरान मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम दोपहर के बाद डेरा गाजी खान, मियांवाली, सरगोदा, भावलपुर और खित्ता पोठोहार में आंधी और तेज़ हवाओं के साथ चंद मुकामात पर हल्की बारिश मुमकिन है। सूबा सिंध के बेशतर इलाकों में मौसम शदीद गर्म रहने का इम्कान है। ताहम सखर, लाड़काना, दादू, हैदराबाद और शहीद बेनज़ीराबाद के अजला में गर्द आलूद हवाएं चलने के अलावा चंद एक मुकामात पर गरज चमक के साथ हल्की बारिश मुमकिन है। बलूचिस्तान के भी बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम कलात, लसबेला, खुजदार, रोब डिवीज़न, तुरबत, मकरान, दारबदीन, नवकुंडी और कोयटा के अजला में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ चंद एक मुकामात पर बारिश का इम्कान है। ये थी आज की वेदर अपडेट। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।